वैसे तो मैं मोहाली तो हाँ, मैं कोशिश करांगी पंजाबी बोलन दी, पर हुने मैं हैदराबाद रहनी है काफी सालों का, मैं थोड़ी ब्रश अप करन दी लोड़ हैगी है, बट आई विल ट्राई। सत श्री अकाल एवरीवन, गुड आफ्टरनून, नमस्ते। इत्थे आके बहुत सानू चंगा लग रहा है, इट्स अ प्लेजर टू बी हेयर, एंड सब तो ज़्यादा सारियां नू इत्थे मिल के सानू बहुत खुशी हो रही है, एंड सब तो ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट हैगा, जरूरी हैगा, वो हैगा कि सानू इस चीज़ की खुशी है कि असी इस घड़ी दे हिस्सेदार बन पाए हाँ, जो सानू लगता है कि जी हेल्थ केयर है इस रीजन की उन्होंने ट्रांसफॉर्म होएगा। सो डॉक्टर जैन कितने गए? डॉक्टर जैन, ऑलवेज अ प्लेजर टू मीट यू, ऑलवेज अ प्लेजर टू बी टू सी यू। सो डॉक्टर जैन जड़े है वो काफ़ी सालों तो इनफैक्ट अपनी पूरी लाइफ जी उन्होंने बिता दी है कि हेल्थ केयर जी है इस रीजन की उन्होंने एडवांस कर पाँ, एंड एक्टिवली आई थिंक अपनी पूरी लाइफ वो इस तरफ काम करते रहे हैं। तो सानू ये जी पार्टनरशिप हैगी है नाले अपोलो नाल, अपोलो स्पेक्ट्रा लेके आ रहे हैं, अभी अपोलो क्रेडल अपोलो क्लिनिक आ रहा है, असी बहुत खुशी, सानू बहुत खुशी है इसकी, असी बहुत खुश हाँ वे नाल। अपोलो हॉस्पिटल्स ग्रुप आई थिंक थानू पता होएगा 1983 विच शुरू होया सीगा, साढ़े जिहड़े फाउंडर ते चेयरमैन हैं डॉक्टर प्रताप रेड्डी, उन्होंने चेन्नई में फर्स्ट हॉस्पिटल शुरू किया 200 बेड का, और उसका मकसद ये सीगा कि वर्ल्ड की जिहड़ी बेस्ट हेल्थ केयर है वो उन्हें हिंदुस्तान लैके हर आदमी तक पहुँचाना चाहते थे। तो उस मकसद नाल फिर अगे हॉस्पिटल्स होर बनते गए, असी डॉक्टर जैन जिवें जिहड़ी पार्टनरशिप है असी होर पार्टनर्स के नाल असी एसोशिएट होंदे रहे, जर्नी अगे वधदी रही। हुण साडा मकसद ये हैगा कि हुण जिहड़ी अराउंड 37-40 साल जिहड़ी असी जिहड़े साडा जर्नी रही है, जो चीज़ां असी सीखिया हैं, साडे प्रोसेसिज ने, सिस्टम्स ने, आईटी स्ट्रक्चर हैगा है, ऑपरेशनल प्रोसेसिज हैगे है, वो असी जिहड़े लेटेस्ट हैगे हैं वो इस हॉस्पिटल से असी लेके आवांगे, और ताकि वो जिहड़ियां गलतियां ने मे बी जिहड़ी असी जर्नी के थ्रू कीतियां हैं ने वो हुण इस विच ना होण। ਤਾਂ ਲੇਟੈਸਟ ਜਿੰਨੀਆਂ ਇਨਵੈਂਸ਼ਨਸ ਹੈਗੀਆਂ, ਲੇਟੈਸਟ ਜਿਹੜਾ ਕਲੀਨਿਕਲ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ ਕਲੀਨਿਕਲ ਸਿਸਟਮਸ ਵਿੱਚ, ਉਹ ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗੇ ਉਸ ਉਮੀਦ ਨਾਲ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਨੀਂਹ ਪਾਈ ਹੈ ਇੱਥੇ, ਬਟ ਆਈ ਥਿੰਕ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਅਗਲੇ ਕੁਛ ਮਹੀਨਿਆਂ ਵਿੱਚ ਹੋਸਪਿਟਲ ਜਿਵੇਂ ਰੈਡੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਤਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਾਫੀ ਕੰਮ ਉਸ ਵਿੱਚ ਲੱਗੇਗਾ। ਆਰਕੀਟੈਕਟ ਸਾਹਿਬ ਇੱਥੇ ਆਏ ਹੋਏ ਨੇ, ਪਲਾਨਿੰਗ ਜਾਏਗੀ, ਅਤੇ ਐਟ ਸਮ ਪੁਆਇੰਟ ਕਲੀਨਿਕਲ ਸਟਾਫ ਜਿਹੜਾ ਐਸੋਸੀਏਟ ਹੋਏਗਾ, ਉਹਦੀ ਵੀ ਪਲੈਨਿੰਗ ਹੋਏਗੀ, ਸਟਾਫ ਦੀ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਹੋਏਗੀ। ਬਟ ਆਈ ਥਿੰਕ ਸਭ ਤੋਂ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਹ ਹੈਗਾ ਕਿ ਇਸ ਜਰਨੀ ਦੇ ਥਰੂ ਆਈ ਥਿੰਕ ਜੋ ਇਹ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਹੋਸਪਿਟਲ ਬਣ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਉਹ ਦੇਖਣਗੇ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਹੈ ਸੋਸਾਇਟੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬੈਸਟ ਹੈਲਥ ਕੇਅਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਇਸ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣੀ ਹੈ, ਇਸ ਰੀਜਨ 'ਚ ਲੈ ਕੇ ਆਉਣੀ ਹੈ, ਉਸ ਕਮਿਟਮੈਂਟ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਆ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਵਿਦ ਦੈਟ ਅਗੇਨ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਕੰਗਰੈਚੁਲੇਸ਼ਨ, ਬਹੁਤ ਮੁਬਾਰਕਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਜੋ ਇੱਥੇ ਆਏ ਨੇ, ਐਂਡ ਅਸੀਂ ਰੀਅਲੀ ਲੁੱਕ ਫੋਰਵਰਡ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਹੋਸਪਿਟਲ ਬਣਨ ਦੀ, ਅਤੇ ਆ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਹੁਣ ਇਨੋਗਰੇਟ ਕਰਨ ਦੀ, ਲਾਂਚ ਕਰਨ ਦੀ ਥੋੜ੍ਹੇ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਬਾਅਦ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸਰ। ਅੱਜ ਅਪੋਲੋ ਦੀ ਨੀਂਹ ਪੱਥਰ ਸਮਾਗਮ ਚ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ? ਦੇਖੋ, ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਅਪੋਲੋ ਵਰਗਾ ਵੱਡਾ ਗਰੁੱਪ ਸਾਡੇ ਮੋਹਾਲੀ ਚ ਆਉਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਮੋਹਾਲੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਮੈਡੀਕਲ ਦੀ ਕੈਪੀਟਲ ਬਣ ਗਈ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਵੱਡੇ ਵੱਡੇ ਹਸਪਤਾਲ ਨੇ, ਉੱਥੇ ਸਰਕਾਰ ਵੱਲੋਂ ਵੀ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਵੀ, ਸਾਡੇ ਸਰਦਾਰ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਜੀ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਹੈਲਥ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਇੱਕ ਸਿਸਟਮ ਚਲਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਦੇਖਿਆ ਤੁਸੀਂ ਮੁਹੱਲਾ ਕਲੀਨਿਕਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ, ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਜਿਸ ਵੀ ਸਿਸਟਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੰਪਾਵਰ ਕਰਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਕਿ ਅੱਜ ਅਪੋਲੋ ਗਰੁੱਪ ਵਰਗਾ ਵੱਡਾ ਗਰੁੱਪ ਵੀ ਮੋਹਾਲੀ 'ਚ ਆਉਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਲਈ ਖੁਸ਼ੀ ਦਾ ਟਾਈਮ ਹੈ। ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਫੈਸਿਲਿਟੀਜ਼ ਲਈ ਬਾਹਰ ਦਿੱਲੀ ਜਾਂ ਗੁੜਗਾਉਂ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਸੀ, ਹੁਣ ਉਹ ਫੈਸਿਲਿਟੀਆਂ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਮੋਹਾਲੀ 'ਚ ਮਿਲਣਗੀਆਂ। ਅਤੇ ਡਾਕਟਰ ਜੈਨ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਤਾਂ ਪੂਰਾ ਪੰਜਾਬ ਜਾਣਦਾ ਪੁਰਾਣਾ ਖੰਨੇ ਤੋਂ ਹੀ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਪਰਾਲਾ ਕੀਤਾ। ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਇਹ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਸਾਡੇ ਲਈ, ਔਰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਸਿਸਟਮ ਔਰ ਬਹੁਤ ਹਾਈਟੈਕ ਇੱਥੇ ਅਪੋਲੋ ਹੋਸਪਿਟਲ ਬਣਨ ਜਾ ਰਿਹਾ। ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕਾਂ, ਸਾਰੇ ਮੋਹਾਲੀ ਨੂੰ, ਸਾਰੇ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕਾਂ। ਅਤੇ ਅਪੋਲੋ ਦੀ ਵੀ ਟੀਮ ਆਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਮੋਹਾਲੀ ਸਿਲੈਕਟ ਕੀਤਾ, ਔਰ ਅਸੀਂ ਬੜੇ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ।
सर पंजाब सरकार वालों सस्ता एजुकेशन बेस्ट एजुकेशन सस्ती से सुविधा से बेस्ट सुविधा देने की गल की जा रही है तो क्या अपोलो ये कर सकता देखो इदा होंगे कि इतों जो आप दिल्ली सफ़र करना है ना तो दिल्ली सफ़र करने लिए बस भी जाती है ट्रेन भी जाती है हवाई जहाज भी जाता है मोड डिफरेंट डिफरेंट हो सकते हैं सरकार का काम है कि हर एक हेल्थ प्रोवाइड कर सरकार का काम है कई बार सुपर स्पैशलाइज चीज़ों की लोड़ पैंती है जिथे प्राइवेट सैक्टर का भी उन्ना ही हक होंगे जिन्ना सरकार का होंगे जे तुम कहो कि चारों पास्यों सरकार इन्ने वे पॉपुलेशन अपनी सर्विसिज दे सके तो मैं समझना वो प्राइवेट प्लेयर्स की भी लोड़ होंगी है इस करके यह कह देना कि भाई सस्ती हेल्थ जी है सस्ती हेल्थ सरकार सारे प्रोवाइड कराएगी हर एक एंगल के उत्ते पर पॉपुलेशन के सिस्टम में देखिए तो हर एक इंसान जो है हर एक ट्राइब का ट्रैवल कर सकता जो कोई हवाई जहाज से जा सकता कोई बस से भी जा सकता वो तो अपोलो के अंदर भी कोई जा सकते हैं कोई सरकारी हस्पताल से भी जा सकते इस करके डिफरेंशिएट नहीं किया जा सकता सर्विसिज जी है ना एक सर्विस प्रोवाइडर है सर्विस प्रोवाइडर्स का मतलब की होंगे हम मैं तो एक डेंटिस्ट हाँ तुम कहो जी दंद फ्री च भी कटे जाए तो 4,000 रुपया कहते लेंगे इसलिए हर एक चीज़ के अंदर हर एक चीज़ का डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज और डिफरेंट डिफरेंट सिस्टम होता है जिन्होंने जो सूट करे उस फैसिलिटी को ले सकता देखो मैं समझदा कि जिहड़ी साडी पुड्डा है गमाडा है इस चीज का खास ख्याल रख रही है ते जिहड़ी अमी परमिशन्स ने मैं पिछली सरकार की कोई गल नहीं करांगा मैं अपनी सरकार की गल करांगा सरदार भगवंत सिंह मान जी की सोच की गल करांगा उन्हां दी सोच है कि जिहड़े भी हॉस्पिटल नूं या किसी को भी जो परमिशन मिलती है तो उन्होंने रिक्वेस्ट की जाती है कि जिहड़ी तुहाडी पार्किंग है वो तुहाडी रिस्पोंसिबिलिटी है पार्किंग सड़कां ते नहीं होएगी पार्किंग इहो जी जगह ते नहीं होएगी कि लोगों नूं रेजिडेंट्स नूं प्रॉब्लम्स हो इस करके हर एक जगह पर जिते भी कोई फैसिलिटी दी जाएगी उत्थे पार्किंग का खास ख्याल रखा जाएगा और उत्थे ही फैसिलिटी दी जाएगी उत्थे ही परमिशन दित्तियां जाणगियां क्योंकि मैं जैन साहब नूं मिलिया सीगा इनवेस्ट पंजाब दी समिट च मेरा तद दा इन्हां नाल प्यार बनिया ते इन्हां ने एक पॉइंट चक्किया कि तुसीं इनवेस्ट पंजाब की गल करते हो तो असी भी इत्थे जगह लिती हुई है और तद असीं सर नाल एसोसिएट होए हैं मैं समझदा भी सारी परमिशन जिहड़ियां जिहड़ियां इन्हां दी चाहीदियां सीगा कमांडा ने क्लीयर करके दित्तियां और उहदे तहत ही यह हस्पताल बनन जा रहे हैं इस करके जे तुसीं कहो कि एडजॉइनिंग आएगा या नहीं आएगा जिथे जिथे पार्किंग की फैसिलिटी होएगी जिथे पार्किंग हो सकती होगी जे 250 बेडेड हस्पताल बनता या 500 बेडेड बनता है उत्थे इन्नियां गड्डियां खड़ी करन दी फैसिलिटी कीती है कि उन्हां नूं भी परमिशन दित्ती है तो इन्हां नूं पूरियां परमिशनां मिलियां है जिस करके सारा कुछ होया हुण सरदार भगवंत सिंह मान जी ने स्टैंप पेपर सिस्टम भी तुसीं देखे है कि ग्रीन कलर का स्टैंप मिलेगा इंडस्ट्री लई कोई स्टैंप होएगा हेल्थ सैक्टर लई कोई स्टैंप होएगा उस स्टैंप पेपर जे जिन्हों भी इशू कर दिए गए उन्होंने नाल दे नाल क्लीयरेंस मिली जाएगी और मैं समझदा कि एक रेवोल्यूशन है पंजाब के अंदर जिहड़ा सरदार भगवंत सिंह मान जी ने किया सर इतना श्री अरविंद केजरीवाल जी ने कहा है वन नेशन वन इलेक्शन नाल असीं कुछ नहीं लेना सानू तो वन नेशन वन एजुकेशन वन नेशन वन हेल्थ केयर ये ज़्यादा जरूरी है साडे लई ताकि फैसिलिटीज जिहड़ियां है वो ज़्यादा तो ज़्यादा पॉपुलेशन मिल सके अगर इलेक्शन अज हो रही कल उन्होंने जनरल पॉपुलेशन की फर्क है लेकिन जे फैसिलिटीज नहीं मिलनगियां फर्क पैंदा है जे एजुकेशन नहीं मिलेगी वो फर्क पैंदा है इस करके मैं सारियां नूं यह कहना चाहना कि सानू वन नेशन वन एजुकेशन होनी चाहिए जिहड़ा ज़्यादा जरूरी है साडे देखो इदा साडा तो यह पोलीटिकल चीज़ा तुसीं पूछ रहे हो अज असी अपोलो के प्रोग्राम से आए हाँ मैं समझदा भी अपोलो तो रिलेटिड पूछो क्योंकि मैं भी अपनी लाइफ मैं एक होर गल ऐड करना चाहूँगा अपोलो क्लीनिक होंदा सी 9 सैक्टर च तो मैडम मैं भी अपनी लाइफ अपोलो क्लीनिक तो शुरू की है और अज खुशी का मौका है कि अपोलो के इतने अस्पताल खुलन जा रहे हैं।